एक बंदा हर रात अपने मौला से दुआ करता था, या अल्लाह मेरी जिंदगी आसान कर दे, मेरे घर से बरकतें कभी कम ना हो, मेरे घर को अपनी रहमतों से भर दे। वो कहता था, या रब मुझे ऐसा बना दे कि मैं 5 वक्त की नमाज सुकून और मोहब्बत से पढ़ सकूं। मेरे दिल में इतना ईमान भर दे कि दुनिया की हर परेशानी छोटी लगने लगे। और फिर उसने रोते हुए एक दुआ मांगी, या अल्लाह जब मेरी आखिरी सांस आए तो मेरा सिर सजदे में हो और मेरा मौत एक सच्चे मुसलमान की तरह हो। याद रखिए, जिस घर में नमाज होती है, जिस दिल में अल्लाह की याद होती है, वहां बरकत खुद चल कर आती है। अगर आप भी चाहते हैं कि अल्लाह आपके घर में रहमत और सुकून भर दे, या अल्लाह हम सब की जिंदगी में अपनी रहमतें और बरकतें अता फरमा, हमारे दिलों को नमाज और कुरान से जोड़ दे।